तो मैं आज आप लोगों को खांसी के बारे में बताने वाला हूँ। मतलब ये क्या होता है, आजकल मौसम ऐसा हो गया कि जैसे कभी भी जुकाम होता है, फिर बुखार होता है, फिर खांसी भी साथ में हो जाती है। जब भी खांसी होती है तो जैसे बुखार तो सही हो जाता है, लेकिन खांसी चलती रह जाती है। खांसी जब एक बार स्टार्ट होती है तो एक आध हफ्ते तक चलती रह जाती है, 10 दिन तक चलती रह जाती है। और खांसी के साथ आपको जैसे कफ और बलगम में सब बनने लग जाता है। तो मुझे एक दवा के बारे में पता है, वो मैं अपने ऊपर भी बहुत बार यूज किया हूँ और बहुत लोगों को बताया हूँ और उनको बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। जैसे ही खांसी चालू होती है वैसे ही दवा को लीजिए और आपको पता भी नहीं चलेगा कि खांसी कब आई और कब चली गई। तो ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल दवा है, वो है अजवाइन। अभी जो अजवाइन है उसकी जो तासीर होती है बहुत ज़्यादा गर्म होती है, और जो ठंडी होती है इसमें कोई गर्म चीज़ आप लेंगे तो आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। तो मैं आपको बताता हूँ कि जब भी आपको खांसी चालू होए, आपको लगे कि खांसी आने लगी और आपको दिक्कत होने लगे, तो आपको कुछ नहीं करना है। सिंपल अजवाइन लीजिए और 1/4 चम्मच ऐसा हाथ पे लीजिए और उसको फाँक लीजिए। कुछ और चीज़ आपको नहीं लेना। उसके बाद पानी से के साथ उसको चबाना भी नहीं है, उसको मुंह में लेना है आपको। मतलब अजवाइन को लीजिए और पानी के साथ घोट जाइए। ये नहीं कि उसको चबाने लग जाए, चबाने तो बहुत तीखा लगेगा, बहुत कड़वा लगता है। तो उसके बाद आपको ऐसा दिन भर में 2 बार करना है। जब भी कभी आप ऐसा कोई टाइम नहीं है, खाली पेट मत कीजिएगा। खाना वाना खा के खाली पेट मत कीजिए, क्योंकि ये चीज़ खाली पेट सही नहीं है। किराना का स्टोर होता है, हर किराने के स्टोर लेवल अजवाइन मिल जाती है, वहाँ से जाकर आप ले लीजिए। या किसी घर में आए तो कोई खरीदने की जरूरत नहीं है, बस 1/4 चम्मच लीजिए और पानी के साथ घोट जाइए। ये है बड़े लोगों के लिए। अब छोटे बच्चों के लिए आप ऐसा कर सकते हैं कि ये अजवाइन का पानी पिला सकते हैं। अजवाइन को थोड़ी देर 10 मिनट के लिए 2-4-5 मिनट के लिए पानी में, साफ पानी में डाल करके उबाल लीजिए और उसका पानी है वो पिला सकते हैं। उसमें बहुत राहत करता है। छोटे बच्चों को, काफ़ी छोटे बच्चे होते हैं 2-3 साल के लिए, तो वो भी संभव नहीं हो पाता, पानी भी नहीं पीते हैं, तो उनको आप शहद दे सकते हैं। शहद चटा दीजिए। शहद ऐसे मुंह में 1/4 चम्मच या थोड़ा बहुत डाल दीजिए, तो उनके जो गले में प्रॉब्लम हो रही थी तो सही हो जाती है। और जो एक तीसरी दवा है कि गर्म पानी, हल्का नमक, थोड़ा सा 1 चुटकी 2 चुटकी नमक डाल लीजिए गर्म पानी में, वो पिला दीजिए। छोटे बच्चों को वो भी कभी कभी काम कर जाता है। बड़े लोगों को तो बहुत मुश्किल है कि वो काम करे, छोटे बच्चों को वो भी काम कर जाता है। बड़े लोगों को तो ये बहुत सही दवा है जो मैं अभी बताऊँ अजवाइन का। तो ये आप अजवाइन का दवा ट्राई कीजिए। मैं आशा करता हूँ कि इन ठंडियों में बहुत लोगों को, अगर ये वीडियो कोई देखता है तो उनको राहत मिलेगा। क्योंकि ये पिछले 5 से मुझे ये 10 साल से मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ। मैंने कम से कम 50 लोगों को बताया होगा। अगर जो भी कोई मुझे प्रॉब्लम बताता है मैं उसको ये दवा में बता देता हूँ। तो इस बहुत लोगों को राहत मिलता है और मैं ऐसा करता हूँ आप लोगों को भी इससे आराम मिलेगा। तो आप आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। धन्यवाद।